लौंग और छोटी इलायची लें, उसको तवे पे फ्राई कर लें और जब वो हल्का फ्राई हो जाए तो उसको कूट लें। ये पाउडर को छान लें और इस पाउडर को शहद के साथ या वैसे ही सुबह शाम चाटें। गला बिल्कुल ठीक रहेगा, खांसी ठीक हो जाएगी और गले की खराश और हर किस्म के मसले मसाइल हल हो जाएंगे। रिगार्ड्स, डॉक्टर हुमैरा।